कैसे हो दोस्तों, ये मेरे पास लेनोवो का आइडिया पैड लैपटॉप डिम डिस्प्ले के साथ रिसीव हुआ था। देख सकते हैं आप, इसकी डिस्प्ले इतनी डिम है कि उस पर काम करना बहुत ही मुश्किल है। अगर हम देखें इसकी स्क्रीन को हिलाकर तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, बहुत ही डिम है। इसकी पावर जो है हम देख सकते हैं कि ऑन है, लेकिन इसकी डिस्प्ले पे कुछ नहीं आ रहा। दोस्तों, हमने इसको रिपेयर कर लिया है। इसके मदरबोर्ड में प्रॉब्लम थी, ये कॉमन फॉल्ट होता है डिस्प्ले का। अगर आपको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आए, किसी भी तरह का लैपटॉप हो डिम डिस्प्ले के साथ, अगर और कोई भी प्रॉब्लम हो तो हम रिपेयर कर देते हैं। थैंक यू दोस्तों। देख लीजिए डिस्प्ले आ गई है इसकी। ओके।